हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक एचपी के कीबोर्ड के हवाले से। और इस कीबोर्ड के हवाले से आज हम इस वीडियो में बात करेंगे और आपको इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। तो हमारे पास ये एक एचपी कंपनी का एक ओरिजिनल कीबोर्ड मौजूद है, जिसको आप देख सकते हैं। इसकी शेप कुछ इस तरीके की है और ये काफ़ी अच्छी शेप में मौजूद है। और इसके बटन्स जो हैं वो काफ़ी सॉफ्ट बटन्स हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क करते हैं। इसके अलावा इसमें तमाम फंक्शनल कीज़ जो हैं वो ऊपर आपको देखने को मिलते हैं, जो कि एक नॉर्मल लैपटॉप में होते हैं, जैसे कि ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने वाले और वॉल्यूम अप और डाउन और म्यूट करने वाला और माइक्रोफोन को म्यूट करने वाला। और इसके अलावा डिस्प्ले के हवाले से कुछ बटन्स होते हैं और स्लीप बटन। ये तमाम बटन जो हैं ये इस कीबोर्ड में हमें पहले से ही दे दिए गए हैं, ताकि आप इजीली अपने अगर लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं या कंप्यूटर के साथ करते हैं तो ये तमाम बटन जो हैं आप डायरेक्टली, ये फीचर्स हैं डायरेक्टली इन बटन की मदद से कंट्रोल कर सकें। तो ये इस कीबोर्ड की ख़ासियत है कि इसमें तमाम फंक्शनल कीज साथ दे दिए गए हैं। ये बटन की लेंथ आप देख सकते हैं, बहुत ही कम लेंथ है। और इस पूरे कीबोर्ड की लेंथ आप थिकनेस देख सकते हैं कि ये काफ़ी स्लिम एक अपना कीबोर्ड है। काफ़ी स्लिम कीबोर्ड है और काफ़ी देखने में खूबसूरत लगता है। ये एचपी का मोनोग्राम है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसके जो है हाइट को एडजस्ट करने वाले दिए गए हैं, जिसकी मदद से आप इसके हाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। ये बैक साइड से कुछ इस तरीके की शेप है। यहाँ पे ये इसके कुछ बेस हैं जो कि जहाँ पे आप रखते हैं तो ये कीबोर्ड को वहाँ पे हिलने नहीं देते और फिक्स रखते हैं। और ये जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है, क्योंकि ये एक रबर टाइप मटेरियल के बने हुए हैं। ये कुछ इसकी इन्फॉर्मेशन है, क्यूआर कोड है जिसको आप स्कैन करके इसकी इन्फॉर्मेशन इंटरनेट से गेट कर सकते हैं। यहाँ पर भी एचपी का मोनोग्राम दिया गया है और ये इसकी कुछ इस तरीके की क्वालिटी है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी दी गई है। वायर क्वालिटी की बात करें तो वायर क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छी दी गई है, बहुत अच्छी क्वालिटी है वायर की, काफ़ी मोटी वायर है। और लेंथ की बात करें तो 3 से 4 मीटर इसकी लेंथ है, तकरीबन 3 मीटर है और ये बहुत ज़्यादा लेंथ हमें मिलती है। यूएसबी पोर्ट की बात करें तो यूएसबी पोर्ट की आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी क्वालिटी है और वायर के वजह से इसमें किसी भी तरह का कोई भी इशू देखने को नहीं मिल सकता। ये हाइट एडजस्टर हैं जो कि आपको बताए थे। तो इस कीबोर्ड को हम लैपटॉप कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करके भी आपको दिखाएंगे और इसकी क्वालिटी के हवाले से आपको बताएंगे किस तरीके से वर्क करता है। तो हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और इसकी प्राइस के हवाले से भी हम बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिए, आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं। तो चलिए हम स्क्रीन पे चलते हैं, कंप्यूटर पे लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट करते हैं और आपको इसकी परफॉर्मेंस वगैरह के बारे में दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास ये लैपटॉप मौजूद है। यहाँ पे इसकी यूएसबी पोर्ट दी गई है। तो इस यूएसबी पोर्ट की मदद से हम इस कीबोर्ड को कनेक्ट करते हैं। तो आप ये साउंड भी सुनेंगे कि हमने, ये आप साउंड भी सुन सकते हैं कि हमने इसके साथ कीबोर्ड को कनेक्ट कर दिया है। तो ये हमारी कीबोर्ड है और ये इसकी काफ़ी लंबी वायर आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके बटन्स हैं। अगर हम इसके बटन्स को कनेक्ट करें तो आपको हम दिखाते हैं कि काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क करते हैं और इसमें जो परफॉर्मेंस वगैरह है वो काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है। तो इस कीबोर्ड के परफॉर्मेंस आपको हम दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि हमने इसके साथ एक कनेक्ट कर लिया है और यहाँ से अगर हम एक स्टार्ट बटन जैसे कि प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हमें स्टार्ट बटन भी देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं, जैसे हम प्रेस करेंगे तो हमें ये देखिए ये इसकी परफॉर्मेंस है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क करते हैं। ये इसके बटन्स हैं और अगर बटन्स के हवाले से भी बात करें, किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर टाइपिंग के हवाले से बात करें तो ये टाइपिंग के हवाले से भी काफ़ी बेहतरीन एक कीबोर्ड है, जिसको आप टाइपिंग के पर्पज़ के लिए भी ले सकते हैं और अपने कीबोर्ड या उसके साथ कनेक्ट करने के लिए भी ले सकते हैं।
क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी बेहतरीन है। ये इसके बटन्स हैं, यहाँ से हम आपको कनेक्ट करके यहाँ से आप दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि हम ये प्रेस कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से ये बटन्स वर्क कर रहे हैं। आप देख सकते हैं हमने इन बटन्स को प्रेस करके देखा है तो ये बटन जो है काफ़ी सॉफ्ट बटन्स हैं और अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। तो काफ़ी अच्छे तरीके से ये कीबोर्ड वर्क करता है। ये इसकी नम लॉक वगैरह और कैप्स लॉक वगैरह हैं और ये इनको आप इजीली ये लाइट्स पे काफ़ी खूबसूरत देखने को मिलती हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको इस कीबोर्ड का रिव्यू पसंद आया होगा। अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इस तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए। मिलते हैं इस तरह किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।